हेलो दोस्तों, मनीष हेल्थ यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में बात करेंगे कॉक सिरप या खांसी की सिरप के बारे में। कुछ लोगों को बहुत दिन से खांसी होती है, गले में खराश आती है, उसके साथ साथ बलगम आती है। उस सिरप की बात करेंगे। अगर इसे पीने से आपकी खांसी अच्छी जल्द से जल्द ठीक हो जाएगी और कफ निकलना बंद हो जाएगा। तो चलो बात करते हैं इस सिरप के बारे में। इस सिरप में कहाँ कैसे यूज करते हैं, कैसे यूज होता है, इसका क्या साइड इफ़ेक्ट है और ये कौन सी कंपनी का है। तो चलो बात करते हैं कॉफ्रेक्स सिरप के बारे में। कॉफ्रेक्स सिरप मेडिक्रॉस फार्माकेम कंपनी का है और ये बहुत अच्छी कंपनी है और इस कंपनी का बहुत अच्छा रिजल्ट रहा है। तो चलो कॉफ्रेक्स सिरप की बात करते हैं। इस सिरप की बहुत अच्छी रिजल्ट है कि इससे जल्द से जल्द आपकी खांसी में राहत मिलती है। चलो बात करते हैं इसकी मार्केटिंग प्राइस है 68 रुपये। इसकी मार्केटिंग में 68 रुपये। और इसमें कंपोजिशन की बात करें तो इसमें कंपोजिशन देखा जाए तो चलो दोस्तों, तो कंपोजिशन की बात करते हैं। इसमें कंपोजिशन है एम्ब्रोजल एसीएल टरूटालिन सल्फेट एंड ग्वाइफेंसिन मैंथोल सिरप। ये कॉक सिरप है। इसमें बहुत अच्छा साल्ट दिए हुए हैं कि खांसी से तुरंत रिलीफ मिलता है। और इसका यूज कैसे करें, इसका यूज इसमें कंपोजिशन पूरा एमरिल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg दिया है, टरूटालिन सल्फेट 1.25 mg दिया है, ग्वाइफेंसन 50 mg दिया है, मैंथोल 1 mg दिया है और ये फ्लेवर सिरप बेस है। चलो तो बात करते हैं इसे यूज कैसे करना है। चलो यूज करने की विधि बताते हैं। इसे दिन में 2 बार करना है, सुबह और शाम, और 5-5 ml करना है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।